अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको बता रहे हैं जिन मुर्गियों को नज़ला ज़ुकाम हो जाता है उनके पानी में कौन सी मेडिसिन डालनी चाहिए। आज हम आपको बताएंगे कि वो मेडिसिन कौन सी हैं और पानी में डालेंगे। इस मेडिसिन का नाम पैरासीटामोल है और हम इसे अब पानी में डालने लगे। पानी 1 लीटर ले लेना है और इसमें ये डाल देनी है और ये मिक्स हो जाएंगी और फिर ये ढक्कन लगा कर पानी डाल दें। इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएंगी।